العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وعلي أمته أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان المبين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. أعوذ بالله ورسوله وصدق الله مولانا العظيم. بزرگ و دوست و عزیز، ہم اور آپ اللہ کے حکم سے، اللہ کے فضل سے، اس کے گھر میں، اس کے متبرک کیے ہوئے دل میں حاضر ہیں، اور اس حاضری کا دو بنیادی مقصد ہے. پہلا مقصد تو یہ ہے کہ ہم ایمان والے کہلاتے ہیں، اپنے کو ایمان والا کہتے ہیں، تو ہم پر یہ لازم ہے کہ جو کچھ ایمان کے حوالے سے کہا گیا ہے اس کی پابندی کریں. تو جمعے کو مسجد میں آنا، غسل کرنا، تیاری کرنا، اور روزانہ کی روٹین میں جمعے کے لیے وقت نکال کر روٹین کو اس حکم کے تابع کرنا، یعنی دوسرے کاموں کو سڑک کنارے کر کے جمعہ کے لیے وقت نکالنا، کاموں کو چھوڑ دیں، دن بھر کے گھر کام بند کر دیں، دکان بند کر دیں، کاروبار بند کر دیں، یہ نہیں کہا گیا. تو کاروبار کرو، تم آفس جاؤ، پریشانیوں کا علاج ڈھونڈو، ساتھ ساتھ جمعہ کے لیے بھی تھوڑا سا وقت نکال دے. پیسے ہونا چاہیے زندگی میں، جو پیسے اللہ کی طرف جاتا ہو، اللہ کے رسول کی طرف جاتا ہو، شریعت کی طرف جاتا ہو، تو یہ گلی ڈھونڈ لینا اور اس گلی میں چلنا، یہ مقصد ہے آج کا. دوسرا مقصد یہ ہے کہ یہ ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ دین کا جو مطلوب ہے، دین کا جو مقصود ہے، دین کا جو ٹارگیٹ اور نشانہ ہے، وہ ہم حاصل کر سکتے ہیں. بنیادی بات یہ ہے کہ دین پر کیوں مانتے ہیں، اللہ اور اللہ کے رسول کی بات ہم کیوں مانتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اندر وہ چیز پیدا ہو جائے جو اس ماننے کے نتیجے میں پیدا ہونی چاہیے. اگر یہ کسی کو مقصود نہ ہو، بیکار ہے. اصل اور بنیادی بات یہ ہے کہ دین پر عمل کیوں کیا جاتا ہے. صرف اس لیے نہیں کہ مسلمان اس لیے کام کر رہا، نہیں، اس لیے کہ میرا کوئی ہدف ہے، میرا کوئی نشانہ ہے، میرا کوئی دھیے ہے، اس کو ہم کو پراپت کرنا ہے. اور وہ دھیے اور مقصد کیا ہے؟ اللہ کا راضی کرنا. تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے رضائے الہی کی تلاش میں یہ ساری کوششیں ہیں. تو سب سے بہترین آدمی وہ ہے جو کسی مقصد کے لیے دھندا کرے، تو دھندے کا جائزہ بھی لیتا ہے، دھندا راضی ہو رہا ہے کہ نہیں. اللہ کی رضا کے رسول کا کچھ آثار، رسول کے کچھ اندازے ہم کو ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے ہیں، یہ ہے بنیادی مسئلہ. ہم اور آپ اگر حالات پر ایک نظر ڈالیں تو ہمیں محسوس ہوگا کہ آج دین کے حوالے سے، مذہب کے حوالے سے جو لوگ سامنے آتے ہیں، پہلی سب نظر آتے ہیں عالم ہیں، مولوی ہیں، مفتی ہیں، قاضی ہیں، اسکالر ہیں، دین کے جانکار ہیں، دینی اداروں کے سربراہ ہیں، دین کے حوالے سے ان کی پہچان ہے، لوگ دین کے لیے ان سے رجوع کرتے ہیں. آج کی تاریخ میں ان کے اندر بڑی شدت پائی جاتی ہے، بہت شدت ہے، ایکسٹریم پر چلے گئے. جس بات کو بھی کہتے ہیں وہ بڑی شدت کے ساتھ کہتے ہیں، اس پہ کہیں نہ کہیں بڑی سختی ہوتی ہے، زور ہوتا ہے، بہت سختی کے ساتھ. اسی بات کو نرمی سے بھی کہا جا سکتا ہے، اسی بات کو بہت سمجھا کے، سلجھا کے، ٹھہرا کے بھی کہا جا سکتا ہے. لیکن یہ ایک ٹرینڈ بن گیا ہے، یہ طریقہ اختیار کر لیا ہے کہ ہم کسی بات کو کہنے کے لیے جو اصول اپناتے ہیں، جو طریقہ کار اپناتے ہیں، جو انداز اپناتے ہیں، وہ بڑی سختی کا ہوتا ہے، ایکسٹریم پر چلے جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آج معاشرے میں بہت طرح کے فساد بھی پیدا ہو رہے ہیں. ایک چیز ہے سختی، اور دوسری چیز ہے کسی چیز کو منہ پر لانے، زبان پر لانے، بیان کرنے سے پہلے تحقیق کرنا کرنا، بہت جلدی کسی بات کے بارے میں کوئی ریئیکشن دے دینا، کوئی فیصلہ کر لینا، ترنت فیصلہ سنا ہے. ادھر سوال آیا نہیں کہ جواب حاضر، کبھی کبھی تو سوال ادھر ہی ہے کہ جواب دے دیے. یہ تو
जो तत्परता है, जल्दबाजी है, उजलत है, ये भी दीन के हवाले से ज्यादा पाई जाती है और इन दोनों का नुकसान पूरी दुनिया के मुसलमान और मोमिन झेल रहे हैं। मसलन एक फॉरन की मिसाल आपको दे, और किसी के बारे में कुछ मालूम हुआ फौरन खुतबे में उसको तकरीर हुई और तकरीर में कहा गया कि बहुत बड़ा गुनाह किया, ये अमरीका चले गए, वो लंदन चले गए, वो फला जगह चले गए, वो फला जगह उठते हुए देखे गए, वो फला जगह बैठते हुए देखे गए, फला जगह तकरीर कर दिया, फला को सलाम कर दिया, फला के साथ कहा है कि बस उस पर जुमे में खुतबा हो। कभी खुतबा देने वाला इस बात की कोशिश नहीं करता कि जिसके बारे में वो कमेंट करने जा रहा है उससे पूछ भी ले, बात भी कर ले, भैया आपके बारे में ऐसा सुना, क्या ये बात सही है, इसका मासूम क्या है, इसका मफहूम क्या है, क्या वहां गए थे, क्या मकसद था जाने। एक तो सादी बातें आनी नहीं चाहिए खुतबे में, तकरीर जो होनी चाहिए वो सादियात से बुलंद होनी चाहिए, और अगर साफ आनी चाहिए तो अपनी साफ आनी चाहिए। ऐसा कौन कौन मुकर्रर है जो अपने ऊपर तकलीफ करता हो, अपनी गलतियों से तौबा करता हो, अपनी गलतियों को उजागर करता हो कि हमसे ये गलती होगी, हमसे ये कसूर हो गए, हमें ये खामी है, हम उसको सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह की खाना ऐसा कौन है, यहां तो ज्यादातर इसलिए ही खड़े होते हैं कि दूसरे की खामी गिना सके, ये खामी, ये खामी, ये खामी, और वो भी वो खामी गिना रहे हैं जिससे खामी वाले से बात किए बगैर गिना। फला ने जमीन बेच दी, फला ने जमीन को फरोख कर दिया, भाई तो आपने कागज देखा फरोख करने का, आपने सेंडिंग देखा, आपको कोई दवा मिला तो उसने कहा हो कि हाँ हमने तो खरीदा है इतने रुपये में, अगर वो दवा कह भी दे तभी ये जरूरी नहीं कि वो खुतबे में जा दिया है। और दिलचस्प बात यह है कि खुद को सख्ती और तुंदी, जल्दबाजी और उजलत कर रही है, सारी दुनिया के इमाम को डालो भी दे देंगे, आप भी यही काम कीजिए जो हम कर रहे हैं, आपको भी करना चाहिए। दूसरी बात उजलत और नाइंसाफी से अलग हटके सख्ती, इसका मैंने आपसे तस्करा किया, किसी चीज को फौरन हराम कर, हराम है जो करे सो हराम का मुर्तकिब हो, काफिर है, मुशरिक है, बिदअती है, बोले चले जा जिसको जो समझ में आ रहा हो। शासक ये नहीं कहते हैं जो इस्लाम को करे उसका निकाह टूट गया, भाई निकाह टूट गया, इतनी सख्ती, इस कदर सख्ती और तुंदी और तेजी के साथ बातें कही जा रही है, मुंह से लग रहा है कि झाग निकल रही है गुस्से की इंतहा हो रही है। ये जो तरीकेकार बनाया गया ये शरीयत की इस्तेलाहात से खिलवाड़ है और शरई ओहदे का नाजायज इस्तेमाल है, न तो आपको शरीयत की इस्तेलाह से खिलवाड़ करना है और ना ही आपको इस मनसब का नाजायज फायदा उठाना है। यहां वही बात कही जाए जो पूरे तौर पर कतई हो और जिसकी तहकीक में आपने वक्त लगाया हो और जिसके तहकीक के लिए आपने तमाम तहकीकी उसूलों को अपना लिया हो, तब आपको यह पहुंचता है कि बहुत सहम के डर में कोई बात नहीं। इसी के खुतबे और तकरीर के लिए ये बंदिश लगाई गई थी कि ज्यादातर अल्लाह और रसूल की बात होनी चाहिए, अपनी बात जो कहें अल्लाह और रसूल की बात कहते नहीं, उसमें आप खुद भी फंसिएगा नहीं और दूसरे को भी फंसा नहीं पाएंगे। हम सबको जिससे मुनिक रहे अल्लाह और रसूल, उससे हम भी मुनिक रहे, आपको भी जोड़े। ये जो ट्रेंड है इससे बहुत से नुकसान भी हुए, बहुत नुकसान, इतने उतने नुकसान थे। एक बात आपसे अर्ज करूं, जब आदमी किसी से सख्ती और तुंदी बरतता है तो धीरे धीरे वो कोमल जिस्म की तरफ पहुंचता है, जो मेरी बात नहीं मानेगा जाहिर है हम उससे नफरत करेंगे, उससे नफरत की दावत दें, और ज्यादा नहीं मानेगा तो फिर हम उसके खिलाफ आपको उभारे कि चलो हम उससे लड़ाई की जाए, मारपीट की जाए। और यही कॉमनलिज्म है जो यही से बुनियाद है, पड़ती है उसकी ये बुनियाद हमारे यहां बड़े इत्मीनान के साथ जारी थे और एक दिन बाद दूसरे खिलाफ, दूसरे के खिलाफ इस कदर जहर उगलता रहा, इस कदर जहर उगलता रहा कि बेचारे के अंदर जो जहर था सही जगह इस्तेमाल करने का वो खत्म हो गया। अब जब गैरों से वास्ता पड़ा तो जबान नहीं खुल रही, जो घर में गाली कमता है बाहर में गाली कमने के औसाफ को देता है।
ये कहने का मतलब नहीं कि बाहर में गाली कंपनी से रैयत पैदा की, गाली कंपनी से मुराद है जो घर में लड़ाई करता है, रोज गोलियां से लड़ता है, रोज बीवी से लड़ता है, रोज भाई से लड़ता है, रोज भतीजे से लड़ता है, रोज बहन से लड़ता है, वो बाहर लड़ने की औकात खो देता है। जब बाहर में लड़ने का मौका आता है तो लड़ ही नहीं पाता, इसलिए वो तो घर में लड़ने लड़ने की सलाहियत खत्म कर चुका। नतीजा यही हुआ कि हमें आपस में इतने झगड़े किए, इतने झगड़े किए कि बाहर वाले से लड़ी नहीं सकती और लड़ने के लिए सलाहियत भी खो दिया। मिसाल भी दे देते हैं, जब बोहरान तबाह हुआ, आपको तो मालूम है कि दुनिया में मुसलमानों ने लगभग 1000 साल तक बिना मुशाकत रहे और बिना शिरकत रहे, कोई उनका पराधिकार नहीं था। अभी तो हाल तक 2 सुपर पावर थे, इस्लाम अकेला सुपर पावर मुसलमान थे। 1000 वर्ष तक कमोबेश इस 1000 वर्ष में जो राजधानी थी वो बोहरान थी, कभी कभी थोड़ी देर के लिए राजधानी इधर उधर भी होती रही, लेकिन एक बड़ा अरसा बोहरान थे। पावर के सेंट्रलाइज होने का मरकजी पावर कहां था? बोगदाद। दुनिया के सबसे तरक्की याफ्ता उमदा शहर था, अत्यंत खूबियां उसके अंदर मौजूद थी जो आज किसी बड़े से बड़े शहर में हो सकती, वो सब बोगदाद में मौजूद थी। दुनिया के लिए वो महल नजर था, देखने के लायक जगह थी। धीरे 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 जब मुसलमानों के अंदर इकतदार आया और उसके नतीजे में इत्मीनान पैदा हुआ, तो जो खराबियां पैदा हुई इत्मीनान के नतीजे में, उनमें से एक ये थी कि मुसलमान रोज लड़ते थे। किससे लड़ते थे? शिया सुन्नी से, सुन्नी शिया से। रोज मुनाजरा होता था मस्जिद के बाहर, पोस्टर सड़ता था। आज बला मस्जिद में उसके बड़े शहर में मुनाजरा होगा सुन्नी आलिमों का शिया आलिमों के साथ, और उसी जगह सड़ता था शिया आलिमों का सुन्नी आलिमों के साथ। दोनों बराबर के कसूरदार थे, दोनों के अंदर खूब मुनाजरा होता, वो जम के मुनाजरा, वो जबान की तेजी, वो फतवे की तलवार, वो हुकुम की तोप छुट्टी थी कि अल्लाह की पना, ये जब तोप छुट्टी और आपकी कहने का खुल गया सुन्नियों का कि आप शिया को उड़ा ही दिया, और शियों ने जो तोप छोड़ी तो सुन्नियों का कहने का खुल इतना बड़ा हो गया कि आज तो सुन्नी को उड़ा ही दिया। ये रोज मुनाजरा करने वाला, इस सुन्नी और शिया को जेल करने वाला, जब हिराकू का हमला हुआ, एक जाने को के हिराकू के आगे टिक न सका। अरे तुम तो रोज आते थे, वहां 3 शिया मारे गए, वहां 5 सुन्नी मारे गए, वहां सुन्नियों ने 5 शिया को मार दिया, वहां शियों ने 3 सुन्नी को मार दिया। ये रोज मार काट कर तो वहां हिराकू से नहीं, उसको तो हिराकू से लगा चले, वो तो मार काट का आगे था, वो तो बहसना और लड़ाई का आगे था। उसकी तलवारें तो तेज थी, उसमें बुंदी थी, उसमें सर का सर इसलिए आ गया कि जो रोज घर में लड़ता है बाहर में लड़ने की सलाहियत खो देता है। जो अपनों का खून बहाता है वो दूसरों के साथ, दुश्मनों के साथ, जालिमों के साथ खून बहाने के लायक नहीं है। ये हुआ, ये सच्चाई है जिसको जानने की जरूरत है कि सबूत है बोकार, बोकार की तबाही का रास क्या था, इतनी बड़ी सुपर पावर कैसे जमीन पर आ गई, क्या हुआ था। ये आज हो रहा कि हम आपस में इस कदर लड़ते हैं, इस कदर बकवास करते हैं कि अल्लाह की पना। मैं जैसे जैसे मुताले की गहराई में डूबता जाता हूं, वैसे वैसे एक बात खुल के अगर हमसे कोई पूछे कि अब तक की जिंदगी के मुताले का निचोड़ आप एक जुमले में जान रहे थे, एक जुमला, 3 का जो मुताला आपने किया उससे कोई पूछे तो मैं उसके लिए जवाब दूंगा कि हाँ एक जुमले में निचोड़ तैयार किया जा सकता। निचोड़ क्या है? इस्लाम नरमी का नाम है, इस्लाम तमाशों का नाम है, इस्लाम सख्ती का नाम नहीं है। इस्लाम के जो अहकाम है उसका मकसूद लोगों को जलील करना, रुसवा करना, मार काट करना नहीं है। इस्लाम का बुनियादी मकसद है इंसानियत को पैदा करना और इंसानियत नरमी का नाम है, सख्ती का नाम नहीं है। कोई हुक्म ऐसा नहीं है जिसकी गहराई में आप उतर जाएंगे और आपको नरमी नजर ना आए। नरमी है एक सायादार दरख्त है जो अपने अंदर बुला रहा है, हमने आज तक नहीं देखा कि किसी सायादार दरख्त के नीचे किसी
ہم لوگ جمعہ کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے, بدعات کے حوالے میں نے آپ سے عرض کیا کہ اگر کسی سے پوچھے کہ پوری دنیا میں تو بدعات کی لڑائی چھڑی ہوئی ہے, جس تقریب کو سنیے گھما پھرا کے بعد بدعت پر آیا ہے. حالانکہ بدعات کے حوالے سے گفتگو کرنے والا بدعات کے بارے میں کبھی بھی ایماندار نہیں رہا, وہ بدعات کا تذکرہ اس میں نہیں چھیڑ رہا کہ اپنا محاسبہ کر سکے, وہ دوسرے پر تنقید کرنا چاہتا, وہ بھی جانبانہ لہو لہان کرنا چاہتا, اس لیے بدعت کا تذکرہ چھیڑ رہا. کاش اس کو دین سے محبت ہوتی اور محبت کے حوالے سے بدعت کا تذکرہ چھیڑتا تو اس کا رنگ ہی دوسرا. اب جس جمعہ کی بات کرتے ہیں, ساری خبریں, ساری اطلاعات, سارا انفارمیشن, سارا مطالعہ, سارا حوالہ, سارا ریفرنس آ کے یہاں پر ختم ہو جاتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کی ابتدا کی مدینے لے آ کر کہاں ابتدا کی, اس پر تھوڑا سا اطلاع. ایک روایت تو بتاتی ہے, میں شریعت کا مزاج بھی بتا دوں تب یہ روایت سمجھ میں آئے. شریعت کا مزاج کیا ہے؟ شریعت حکم الہی, اللہ کا حکم, اس کا مزاج کیا ہے؟ دو طرح سے مزاج طے ہوتا ہے, شریعت کے احکام, شریعت کے مسائل دو طرح سے دنیا میں اللہ تعالیٰ ظاہر کرتا ہے. پہلا طریقہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا کہ جو آپ کر رہے ہیں ابھی اللہ کا حکم نہیں آیا لیکن آپ کر رہے ہیں, آپ بڑی خوبصورتی کے ساتھ کوئی کام کر رہے ہیں, بغیر حکم الہی, ابھی حکم الہی نہیں آیا, لیکن اس کام